तो और मेरे भाइयों, क्या हालचाल इलेक्ट्रॉनिक भाइयों। आज आप सभी के लिए भाई बहुत धमाकेदार वीडियो होने वाला है। दो ब्रांड का आपस में भाई टेस्टिंग करने वाला हूँ भाई आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं भाई ये एम बी कलेक्शन भाई, इसका भी साउंड टेस्टिंग होने वाला है इसी वीडियो पे। और एक है भाई साहब, इसलिए बोलता हूँ सब्सक्राइब करो। ये देखो, ये होने वाला है भाई द ब्रेन गुरु की तरफ से। और दोनों ही भाई मोनोबोर्ड है, दोनों ही में सिंगल चैनल है, ठीक है। और ये दोनों में ना भाई 5200 लगा हुआ है भाई। ये देखो, दोनों ही में भाई 5200 का मोसपेट लगा हुआ है भाई। लेकिन फ़र्क एक चीज़ का ही है, ये 300 वाटेज है और ये 250 वाटेज है। ये भी मोनोबोर्ड है, ये भी मोनोबोर्ड है। लेकिन भाई फ़र्क इतना सा है कि भाई इसका जो कैपेसिटर है ना भाई, ये भाई लगा हुआ है 33 UFF 80 वोल्ट। हाँ 80 वोल्ट। और ये भाई इसका तो बात ही छोड़ दो भाई, ये मात्र 1000 UFF और 63 वोल्ट भाई। तो इन दोनों का भाई आपस में लड़ा कर साउंड टेस्टिंग करने वाले हैं भाई। तो इसलिए बोलता हूँ भाई, चैनल को सब्सक्राइब करते रहो और ऐसे ऐसे मज़ेदार वीडियो के लिए देखते रहो। तो आओ फटाफट से साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। तो भाई देख सकते हो हमारा सारा सेटअप कंप्लीट है, सिर्फ वायरिंग करना बाकी है। तो ये हमारे पास 10 इंची बूफर है। अगर इसका भी साउंड टेस्टिंग चाहते हो तो भाई कमेंट में लिख दो कि साउंड टेस्टिंग बूफर, ठीक है। तो इसका भी साउंड टेस्टिंग ला दूंगा, ठीक है। फिलहाल के लिए मैं सबसे पहले साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करते हैं एमबी का, ठीक है। एमबी का सिंगल चैनल। तो फटाफट से इसको लगाते हैं और साउंड टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। हालांकि मैं इनपुट इसमें लगा हुआ है, तो इनपुट से मैं नहीं बजाऊंगा इसको भाई, कोड से ऑपरेट करूंगा। जो कोड होता है ना, उससे मैं ऑपरेट करने वाला हूँ, ठीक है। देखते हैं भाई कौन सा एम्पलीफायर सबसे अच्छा परफॉर्मेंस दे पाता है, ठीक है। तो आओ वायरिंग कंप्लीट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं भाई। तो भाई फाइनली हमारा जो सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है भाई। वायर इनपुट सब कुछ लगा दिया। मैं ना भाई इस ऑक्स केबल से इसे ऑपरेट करता, लेकिन ऑक्स केबल भाई ख़राब हो चुका है, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं साइड में। और अभी फाइनली मैं लगाया हूँ एमबी का, ठीक है, ये वाला एमबी का। और इससे अभी साउंड टेस्टिंग करने वाला हूँ, ठीक है। और इसके बाद भाई इसके लगाने वाला हूँ, देखना भाई दोनों में से इसका साउंड अच्छी है, ठीक है। तो मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ, ठीक है। और दोनों ही में सेम सॉन्ग यूज होने वाला है, सेम ट्रांसफार्मर यूज होने वाला है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर का नेम अभी नहीं बताऊँगा भाई। तो चलो हम सॉन्ग को प्ले करते हैं, ठीक है। और फुल साउंड देते हैं।
तो भाई इस एम्पलीफायर का साउंड टेस्टिंग आपको कैसा लगा एमबी कलेक्शन का, ठीक है। तो अभी मैं लगाता हूँ इस द ब्रेन गुरु का, ठीक है। और इसमें भी एक सॉन्ग ही पहले होने वाला है, सेम सॉन्ग इसमें भी होगा, ठीक है। तो इसका साउंड टेस्टिंग आप लोग बताना भाई कैसा लगा। और अब लगाते हैं भाई द ब्रेन गुरु का साउंड टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो मैं फटाफट से इसका कनेक्शन कर लेता हूँ, इसका भी कनेक्शन सेम है भाई, ठीक है। तो भाई हमने द ब्रेन गुरु में भी लगा लिया भाई, लेकिन इसमें हमिंग बहुत आ रही है। तो हमिंग के लिए भाई देख सकते हो कितना हमिंग आ रहा है भाई। तो ये चीज़ थोड़ा सा एडजस्ट करना मेरे भाई, हमिंग बहुत आ रही है क्योंकि भाई ये सामान सब ना नीचे लगा हुआ है भाई। अगर इस कैबिनेट में लगा था तो हमिंग नहीं आता, ठीक है। तो थोड़ा सा हमिंग के लिए भाई हेडफोन लगा लेना मेरे भाई। तो अभी मैं इसका साउंड टेस्टिंग द ब्रेन गुरु का साउंड टेस्टिंग स्टार्ट करता हूँ भाई मैं, ठीक है। फुल सॉन्ग भाई, ईयरफोन लगा लेना जरूर। फुल साउंड, फुल साउंड। तो भाई आपको कैसा लगा साउंड टेस्टिंग दोनों का भाई, मुझे कमेंट में राय जानना है भाई आप लोगों को भाई, कमेंट में कैसा लगा। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। नए टॉपिक के साथ आप लोग कमेंट करके जरूर से बताना भाई साउंड टेस्टिंग कैसा लगा दोनों को।